हेलो मिस्टर कमलेश, प्लीज पिक अप द कॉल। कमलेश जी, कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं। आपके चाहने वाला का कॉल आया है। कृपया जल्दी से फोन उठाइए और बात कर लीजिए। प्लीज पिक अप द कॉल मिस्टर कमलेश। कमलेश जी, आप जहां भी कृपया फोन उठा लीजिए। प्लीज पिक अप द कॉल मिस्टर कमलेश। आपकी फोन की रिंग बहुत देर से बज रही है। कृपया करके फोन उठाइए और बात कीजिए।